he has made his name across the world in the genre of classical folk music, and he has also given music to many international films as well as films in India. So I hand over mic to Kamal Sapri and request him to please start your master class. Hello, Harsh Bhai, and thank you very much for inviting me for this wonderful subject. On since I come from a classical music background, but I have had the pleasure and the experience of providing music for films as well. I'll be very happy to provide all the information that I gained from my experience, and if I could be at any service to you, that'll be wonderful. So I hope some people have joined this masterclass today. Yes, there are people at our portal, and as well as it is being live streamed on our Facebook. So people are watching at both the places. Fantastic. So जब हम बॉलीवुड की बात करते हैं या बॉलीवुड म्यूजिक की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारे जहन में कोई अच्छी फिल्म आती है. And then when we talk about the movie, then there are some movies which have had many good music, and they were successful because of the music. So not only in India, but if you see Hollywood movies, there are musicians or there are music composers, jinki wajah se director was also kind of confused and usko bhi he had to adjust the scenes according to the music as well. There have been many stories like that. So music plays a very, very important role for the success of a movie. Hamare saath mere khayal hai Gopal ji hain. Kamal bhai, adab, good afternoon. Kaise hain aap? I'm very good. How are you? Good, very good, sir. Very good. Thanks all for well. Joining us. We are really honored and should I say obliged? Between, oh, friends, between friends, you don't say obliged. It's, yeah. This festival is as much as yours as it is mine. Thank you, sir. So, thank you. Same here. And I really, thank you for inviting me for this. You know, Harsh Narayan is a very, very smart festival director. He gave me the difficult task of introducing Ustad Kamal Sabri. That's very kind of him. I thought to myself, Ustad Kamal Sabri, Sarangi, Kamal Sabri, Sarangi. Can I separate the two? I can't. Kamal Bhai, there are very few musicians, very, very few artists. It's very difficult to separate their art from them. Yeah, this is very true. Believe me, Kamal Bhai, if I think of Sarangi, I can't think of anybody else but Kamal Bhai. That's very kind of you, Gopal Ji. I won't take much of your time and the time of audience. Just to tell them that. You come from the seventh generation of a illustrious family which is into music for 400 years. Unimaginable. Very few musicians have that kind of legacy which Kamal Bhai, Kamal Sabri Bhai has to, preserve. And very kind of you, sir. So, Kamal Bhai, Ustad Kamal Sabri has worked with almost all the top artists of definitely of India and many, many, many international artists. He has recorded music with rock bands and he has been probably one of the artists who has been invited by the major radio stations. Kamal Bhai, correct me if I am wrong. You're always right, sir. Ustad Kamal Sabri, ladies and gentlemen, he has been invited by BBC, Radio France, Radio Italy, Radio Switzerland. I will take another 15 minutes to describe. So, cutting it short, Kamal Bhai,
again a very very hearty welcome to you. Thank you, sir. And let's begin the journey of film music. Yeah, हम जैसे अगर हम सोचें कि जैसा कि आपने कहा कि एक आर्टिस्ट के साथ उस इंस्ट्रूमेंट का नाम जुड़ जाता है, इट्स वेरी हार्ड टू सेपरेट द टू, द वन हु रियली वर्क्स हार्ड टुवर्ड्स दी टू मेक हिज म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट पॉपुलर एंड टू मेक हिज म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट सिंग, इट्स वेरी डिफिकल्ट टू अपार्ट बोथ ऑफ देम. सो सेम विद द मूवी एंड म्यूजिक, क्योंकि अगर अच्छा संगीत अच्छी मूवी के साथ जुड़ जाता है तो उनको अपार्ट करना, उनको अलग करना बहुत मुश्किल होता है. और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है कि जब आप मूवी बना दें तो उसमें जब एडिटिंग का पार्ट होता है तो उसी वक्त डायरेक्टर और कंपोजर साथ में बैठते हैं और पूरी फिल्म साथ में देखते हैं एंड देन दे डिसाइड क्यू शीट बनाते हैं उसकी कि कौन से टाइम पे क्या म्यूजिक आना चाहिए एंड दे डिस्कस इट टुगेदर द कंपोजर एंड द फिल्म डायरेक्टर कि अब ये सीन है तो इसमें किस तरह का म्यूजिक होना चाहिए, ये सीन है एक ट्रेजिक सीन है या एक खुशी का सीन है तो उसमें किस तरह की इंस्ट्रूमेंटेशन होती है. मोस्टली पूरा जो ऑर्केस्ट्रा होता है उसमें कोई अगर कंपोजर है तो वो उसके थीम बनाता है उसकी, तो उसमें काफ़ी एस्पेक्ट्स होते हैं कि कुछ म्यूजिक स्कोर जब आप लिखते हैं तो बैकग्राउंड म्यूजिक स्कोर है, फिर कैरेक्टर का म्यूजिक होता है कि ये कैरेक्टर आ रहा है तो इसके साथ कौन सा म्यूजिक सही तौर पर इस कैरेक्टर को दर्शा सकता है, जैसे कि कोई विलन का कैरेक्टर है या कोई कॉमेडियन का कैरेक्टर है या फिल्म की जो मेन हीरोइन है या हीरोइन का कैरेक्टर है तो उसमें किस तरह का म्यूजिक आप डालेंगे, तो वो डायरेक्टर के साथ बैठ के डिस्कस होता है. सबसे पहले जो फिल्म की थीम होती है कि जी ये फिल्म इस तरह की है तो उस पर पहले चर्चा होती है कि ये फिल्म जैसे भक्ति भाव की फिल्म है या भारत की जो आज़ादी की फिल्म है उसके ऊपर ये डिपेंड करता है, उस एरा की फिल्म है तो उस तरह का संगीत फिल्म में लाया जाता है जो उस एरा को उस टाइम को दर्शाए और जब फिल्म लोग देखने जाएं तो उनके पीछे जो बैकग्राउंड स्कोर आ रहा है बैकग्राउंड फिल्म जो आ रहा है वो भी उसी वक्त का होगा, उसी टाइम को शोकेस करेगा, उस सीन में वो जान डालेगा उसकी और जो एक्चुअल वैल्यू है वो सीन की बढ़ेगी. तो ये बेसिक चीज़ें होती हैं जो आप जब फिल्म बनती है और जब आप कंपोज़र के साथ बैठते हैं जो डायरेक्टर होते हैं फिल्म के तो वो इन चीज़ों को डिस्कस करते हैं. ये हो गया बैकग्राउंड. उसके बाद फिल्म में कुछ जैसे हिंदी फिल्मों में हमारी इंडियन मूवीज़ में बॉलीवुड में ज़्यादातर गाने होते हैं, एक फिल्म में 5-7 गाने हैं तो उस फिर गानों पे बात होती है कि जी गाने किस तरह कंपोज करेंगे, कैसे गाने होने चाहिए, कैसे सॉन्ग होने चाहिए, अगरचे वो सॉन्ग कोई ट्रेजिक सॉन्ग है तो उसमें फिर कभी कभी क्या होता है कि जो राइटर होता है सॉन्ग राइटर उसके हिसाब से कंपोज किया जाता है गाना, कभी कंपोजिशन के हिसाब से सॉन्ग राइटर गाने को लिखता है, तो ये दोनों चीज़ें साथ में चलती हैं. तो फिल्म का जो म्यूज़िक है वो बहुत ही फिल्म की कामयाबी में एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल अदा करता है, इसलिए कंपोज़र ज़्यादा से ज़्यादा वक्त उस फिल्म को देखने में, डायरेक्टर के साथ बैठ के बात करने में और उन सभी कैरेक्टर को समझने में टाइम लगाता है. सबसे पहले जो कंपोज़र होता है कि किस कैरेक्टर का क्या किस तरह से कौन सा म्यूज़िक उसके साथ अच्छा लग रहा है और किस टाइप की फिल्म है तो उस टाइप का वो म्यूज़िक, जैसे कि आजकल पहले ज़माने में सब लोग लाइव इंस्ट्रूमेंटलिस्ट होते थे, पूरा 50 वायलिनिस्ट हो रहे हैं या 100 वायलिनिस्ट बैठे हैं, चेलिस्ट है और जिस जिस इंस्ट्रूमेंट का काम है सितार प्लेयर हैं अच्छे वो बैठे हैं, तबले के एक सेक्शन है रिदम सेक्शन जिसमें 4 तबला प्लेयर हैं, 5 तबला प्लेयर हैं, 5 ढोलक प्लेयर हैं, वो उस गाने की शोभा को बढ़ा रहे हैं उसमें रिदम के ज़रिए, और कोई सीन आया है जिसमें उस इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत है तो कभी जैसे लाइव इंस्ट्रूमेंट में सितार डाला है तो सितार प्लेयर वहाँ बैठे हैं वो सितार को उस सितार में उस सीन में और जान डाल रहे हैं, सारंगी प्लेयर हैं तो ही इज पुटिंग हिज ऑल एफर्ट्स टू मेक दिस सीन
यू नो मोर एंजॉयबल एंड अट्रैक्टिव टू द ऑडियंस. तो वो सारी चीजें पुराने जमाने में सारा कुछ लाइव होता था, और जैसे कि आप रफी साहब के गाने सुनते होंगे पुराने, उसमें जो एक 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 लाइवलीनेस होती है वो अब जो है ज्यादातर लोग एक कंपोजर होता है और साथ में सारा सिंथेटिक हो रहा है काम, और अच्छा बड़ा कीबोर्ड है, कंप्यूटर है, मिडी पे सब काम हो रहा है अच्छी तरह उस पे. बिल्कुल मैं आपसे इस मुद्दे में 100% एग्री करूंगा. मतलब मैं जो कहना चाह रहा हूं दैट आई हैव बीन लिसनिंग टू से बोथ म्यूजिक क्लासिकल एज वेल एज फिल्मी म्यूजिक फॉर लास्ट 40 इयर्स. जी एंड आई हैव नेवर लाइक्ड यू नो पर्सनल दिस थिंग एंड लॉट ऑफ पीपल एग्री विद दैट सिंथेसाइजेशन ऑफ म्यूजिक. यू नो आप हारमोनियम की जो आवाज थी वो आप कैसियो के प्लेयर में ला सकते हैं क्या, वो स्वीटनेस? जी आपका फ्रीज हो गया है शायद. तो इंस्ट्रूमेंट्स में बात थी ये जो, हाँ इसलिए आप पुराने गाने जब भी सुनेंगे आप, रफी साहब का गाना या किशोर साहब, मुकेश साहब, उन गानों में एक अलग खूबसूरती, एक अलग लाइवलीनेस आपको नजर आएगी. और जब भी वो गाना सुनेंगे आप वो हमेशा नए लगते हैं चाहे कितने पुराने. तो वो अब चीज सब खत्म हो गई है, सब लोगों के पास इतना टाइम नहीं है कि वो एक गाने पे दो महीने बैठे और उस पर लगाएं उसको टाइम. अब तो सब इंस्टेंट चीज का जमाना है, इंस्टेंट फूड का. तो लोग जी सब जल्दी जल्दी करते हैं, सब जल्दी. अब फिल्म भी पहले फिल्म भी सालों में बनती थी, अब फिल्म भी 2-3 महीने में तैयार हो जाती है, उसमें म्यूजिक भी हो जाता है, सब चीज टोटल कमर्शियलाइजेशन. वो 3 महीने की फिल्म वो ज्यादा 6 महीने चलेगी या साल भर, और उसी में उनकी अच्छी कमाई हो जाती है, उसी से उनका सारा कुछ निकल जाता है और फिर वो दूसरी फिल्म की तैयारी में लग जाते हैं. आजकल ये हो रहा है, लेकिन जमाने के हिसाब से साथ में चलना भी बड़ा जरूरी है, इसलिए वो भी करना पड़ता है. बिल्कुल one has to you know. ये बात है. और अब रफी साहब जैसे लोग ना इस तरह के गाने वाले रहे, ना इस तरह के संगीतकार रहे, तो जो संगीत को इतना डीपली उसको स्टडी किया जाता था, और अभी भी जो लोग करते हैं उनको उस तरह की कामयाबी भी मिलती है, ऐसी बात नहीं है. जो लोग उसको ध्यान से करते हैं, डीपली करते हैं, और न सिर्फ ये कि सिर्फ किसी तरह म्यूजिक करना है, बल्कि ये ध्यान रखते हैं कि म्यूजिक से जो मैसेज जा रहा है दुनिया को वो भी पॉजिटिव जाना चाहिए, और जो उस फिल्म की जरूरत है उस फिल्म के साथ भी फिट होना चाहिए, सीन के साथ भी फिट होना चाहिए, और सिचुएशन के हिसाब से भी वो म्यूजिक एकदम अप्रोप्रिएट होना चाहिए. तो लेकिन गाने जो हैं उसके लिए थोड़ा, सबसे पहले अगर फिल्म म्यूजिक में जो बेसिक चीज है आपको ध्यान में रखनी होती है जब गाना बनाए, सबसे पहले होती है सिचुएशन, गाने की क्या है, और गाने की कॉम्पोजिशन आज के जनरेशन के हिसाब से बने ताकि जो यंग जनरेशन है वो उसको एंजॉय कर सके और उसका आनंद ले सके. और एक म्यूजिक में वो चीज रहनी जरूरी है कि हर आदमी उसको सुने, और चाहे वक्ती तौर पे ही सही लेकिन ट्रेंड के साथ उसका मैच होना बड़ा जरूरी है. कमाल भाई, जी म्यूजिक के अलावा जो एक चीज मुझे, खैर मैं ये नहीं कहूंगा कि अभी के जो लिरिक्स हैं बिल्कुल ही मतलब अच्छे नहीं है, ऐसी बात नहीं है. देयर आर सम ब्यूटीफुल लिरिक्स currently also, but to my mind this lyrics has also undergone a very very big change. You know, like if I talk of songs which I can recall offhand, like पर्वतों के पेड़ों पर शाम का अंधेरा है, सुरमई उजाला है. So Kamal bhai, what will you say about this, that this, you know, the
lyrics of yesteryears and current lyrics. I'm not at all saying. हाँ देखिए जैसे ज़माना change हुआ है, जैसे वक्त change हुआ है, वैसे लोगों के हालात भी change हुए हैं, situation भी change हुई हैं. तो पुराने ज़माने में जो फिल्में बनती थी ज़्यादातर वो बड़ी deep होती थी, बड़ी गहरी होती थी और हर फिल्म में एक ऐसा मैसेज होता था जिससे लोग फायदा या लोगों को उससे फैस पहुंचता था. आजकल फिल्म बनती है वक्ती खुशी के लिए, एंटरटेनमेंट के लिए ज़्यादातर जो फिल्म बनती हैं. मैं नहीं बोलूँगा सारी फिल्में ऐसी बन रही हैं, बट मोस्टली जो फिल्म आप देखेंगे वो जो बन रही हैं आजकल वो सारी ऐसी ऐसी मूवीज होती हैं जिसमें एक मोमेंट्री, एक तो करंट सब्जेक्ट तो है ही, लेकिन आप सिर्फ ये नहीं कि रोना धोना या ज़्यादा ट्रेजिक फिल्में बना रहे हों. आजकल ये भी है कि ट्रेजेडी में भी हंसी रहे और एक इंटरटेनमेंट रहे, वो उस तरह की फिल्म आजकल ज़्यादा बन रही हैं और इस चीज़ का ज़्यादा ध्यान रखा जा रहा है क्योंकि लाइफ इतनी स्ट्रेसफुल हो गई है आजकल. और उसमें बंदा जब सिनेमा हॉल में जाता है तो वो इंटरटेन होने के लिए जाता है, वहाँ पे भी जाके अगर वो एक डेढ़ घंटे हाँ वो परेशानी देख रहा है तो वो तो एक तो इतनी स्ट्रेसफुल लाइफ है, इतने प्रेशर लाइफ के इतने बढ़ गए हैं और उन प्रेशर में रह के वो थोड़ा रिलैक्स करने जाता है जब फिल्म मूवी देखने जाता है, तो अपने आप को ही वांट्स हिमसेल्फ टू बी एंटरटेन्ड रादर देन थिंकिंग अबाउट मोर प्रॉब्लम और पुटिंग हिमसेल्फ इनटू मोर यू नो सिचुएशंस व्हिच ब्रिंग्स मोर एंड मोर स्ट्रेस. तो दैट्स व्हाई पीपल मोर एंजॉय द एंटरटेनमेंट पार्ट ऑफ द मूवी और मूवीज आर मेड अकॉर्डिंग टू द एंटरटेनमेंट ओनली. अच्छा कमल भाई, यू नो लाइक इन हिस्ट्री वी क्लासिफाई पीरियड्स, लाइक से दिस इज एंशियंट हिस्ट्री, दिस इज मिडीवियल हिस्ट्री, दिस इज मॉडर्न हिस्ट्री, टाइम पीरियड्स आर देयर. सो कंसिडरिंग दैट आवर फिल्म इंडस्ट्री इज ऑलमोस्ट 100 इयर्स ओल्ड, विल यू कैटेगराइज फिल्म म्यूजिक इन पीरियड्स? ऑफ कोर्स कैटेगरी तो होती है ना मूवी की, ये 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 एक लव स्टोरी है, ये मूवी एक यू नो फ्रेंड्स के ऊपर है कि दो चार फ्रेंड्स हैं तो इट्स अ क्लैश बिटवीन फ्रेंड्स, या ये मूवी है ये एक करंट सब्जेक्ट है दैट एट द मोमेंट वी आर पासिंग थ्रू अ फेज ऑफ अ पैंडेमिक, सो उसके ऊपर कोई मूवी बन रही है. तो कैटेगरी तो फिल्म की इम्पॉर्टेंट है कि उसी हिसाब से फिर जब वो कंपोजर डायरेक्टर के साथ बैठता है तो डायरेक्टर उसको बताता है कि जी ये जो मैं मूवी बना रहा हूँ ये इस सेंस में है कि ये किसी यू नो पॉलिटिकल पर्सन पे कोई उसकी लाइफ के ऊपर बन रही है, तो पॉलिटिकल आदमी के ऊपर फिल्म बन रही है तो वो पॉलिटिकल एक ऐसी मूवी होती है, क्रिकेटर के ऊपर बन रही है तो कैटेगरी तो होती है, उस कैटेगरी के ऊपर फिर आदमी उस टाइप का म्यूजिक सोचता है कंपोजर जो होता है और उस कंपोजिशंस को बैठ के फिर देन दे डिस्कस इट विद द डायरेक्टर एंड देन द आउटकम्स कम्स दैट ही कंपोजेस और द कंपोजर विल कंपोज म्यूजिक ऑन अ कीबोर्ड और यू नो सिंथेसाइजर एंड देन ही विल मेक हिम लिसन टू सम ऑफ द म्यूजिक दैट ही हैज कंपोज्ड. अब जैसे कोई गाना उसने बनाया तो गाने को पहले वो थोड़ा सा सजा के ऑन सिंथेसाइजर ही विल टेक इट टू और ईमेल इट टू हिम रादर देन गोइंग ऑल द वे टू हिज हाउस. पहले जमाने में सिटिंग होती थी, एक तबला प्लेयर होता था, कंपोजर होता था, वो जाता था डायरेक्टर साहब के घर पे और उनके साथ बैठ के वो डिस्कस करते थे कि जी ये सीन है. तो इसी तरह से अब जैसे रफ़ी साहब के सारे गाने हैं, जब वो आप जब भी सुनेंगे वो उस तरह उस जमाने की जो सिचुएशंस होती थी किशोर साहब गा रहे हैं वो जब भी सुनते हैं उनमें एक अलग ही इंटरटेनमेंट होता है, एक अलग ही एक ऐसा पार्ट होता है जिसमें जिंदगी नजर आती है, लाइफ नजर आती है और ऐसा लगता है कि गाना खत्म ना हो सुनते रहे हम इसे. तो अब के जमाने में फास्ट फूड का जमाना है, आदमी को भूख लगी फोन पे ऑनलाइन ऑर्डर किया खाना फौरन आ गया. अब इसी जमाने में देखिए हम क्लासिकल म्यूजिक को भी साथ में लेकर चल रहे हैं, ऑल्दो आई कम फ्रॉम द क्लासिकल म्यूजिक बैकग्राउंड बट आई हैव हैड द प्रिविलेज ऑफ यू नो प्लेइंग फॉर मेनी मूवीज एंड
उनके साथ जब मैं परफॉर्म करता था या रिकॉर्ड करता था मूवीज में या रिकॉर्ड करता हूँ अभी भी, तो हमें यही दिखाया जाता है कि जी ये गाना है, ये सुनाया जाता है, ये गाना है और इस गाने में इतना पार्ट है जहाँ हमें सैड म्यूजिक चाहिए या अच्छा म्यूजिक, फिर उनको वो थोड़ा सा सुनाया जाता है। अब जब आप कंपोजिशन कंपोजर हैं फिल्म के, तो जब आप कंपोजिशन बना रहे हैं तो वो उनको सुनाते हैं डायरेक्टर साहब को कि जी ये आपने डायरेक्टर ने ये सिचुएशन दिया आपको। तो हर कैटेगरी की, हर कैटेगरी की फिल्म के लिए अलग कैटेगरी का म्यूजिक क्रिएट करना होता है, और ज्यादातर कोशिश ये रहती है कि ओरिजिनल म्यूजिक हो किसी के साथ। लेकिन अब इतना म्यूजिक बॉलीवुड में हुआ है कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई कॉम्पोजिशन आपके जहन में वो टकर ही जाती है, वो सोचते हैं कि यार ये तो इस कॉम्पोजिशन से निकली है और ये यहाँ बढ़ी है। नहीं अभी तो भाई, मेरा आवाज जी कह रहा था कि थोड़ा सा डेमो करके भी बताएं, जैसे आप पॉलिटिकल म्यूजिक कह रहे हैं तो वो कैसा होता है, जो आप देशभक्ति का म्यूजिक है तो उसमें किस तरह का फ्लेवर होता है थोड़ा थोड़ा। हाँ, मैं पॉलिटिकल म्यूजिक नहीं बोलूंगा भाई, पॉलिटिक्स की फिल्म है उसके हिसाब से म्यूजिक जिस तरह का वो फिल्म है, तो वो जब डिस्कस करते हैं तो एक इंस्ट्रूमेंट लेके या किसी भी ऐसे संगीत को उस कैरेक्टर को दर्शाया जाता है। जैसे जैसे हम गांधी फिल्म देख रहे हैं, तो गांधी जी पे फिल्म है, तो उनके कैरेक्टर के हिसाब से जिससे जैसे कैरेक्टर उनका जहन में हमारे है कि गांधी जी कैसी व्यक्तित्व था, उनका कैसे इंसान थे, उनकी इंसानियत को देखते हुए, उनकी उनके व्यक्तित्व को देखते हुए, एक इंडिविजुअल को देखते हुए, सबसे पहले हम उनके सोचेंगे कि उनके जैसे वॉक थी उस पे कैसा म्यूजिक होना चाहिए, वो किसी की तरफ देख रहे हैं तो कैसे होना चाहिए, उनका जो एक बॉडी लैंग्वेज थी उसको पहले हम विजुअलाइज करेंगे या देखेंगे उसको, और उसके बाद उस कैरेक्टर को अपने म्यूजिक के जरिए उभारने की कोशिश करेंगे और उनके कैरेक्टर में और जान डालने की कोशिश करेंगे। जैसे हमारे महात्मा जी जो थे वो हमारी देश की जान थे, शान थे, जिन्होंने हमारे देश को, आज हम सब लोग आजाद बैठे हैं ये उन्हीं की बदौलत है, और अपने देश में हम अपने मर्जी से काम कर पा रहे हैं अपने मर्जी से, ये आज उन्हीं की देन है। तो उस सब को सोचते हुए हम ऐसे इंस्ट्रूमेंट ऐसी इंस्ट्रूमेंटेशन करेंगे जो जिस इंस्ट्रूमेंटेशन के जरिए उनका व्यक्तित्व और ज्यादा निखर कर आए, और क्योंकि वो एक पॉजिटिव कैरेक्टर थे, उनके अंदर एक सारी ज्यादातर या he was a positive person who worked to the mankind to the success of his dream to make his own country a free country an independent country। तो उसको सोचते हुए हम ऐसा म्यूजिक उसमें से क्रिएट करने की कोशिश करेंगे जो उनके व्यक्तित्व उनकी पॉजिटिविटी को और ज्यादा अच्छी तरह दर्शा सके, तो ये सोच रहती है। और अब नेगेटिव कैरेक्टर है कोई शक्ति कपूर या जो प्रेम चोपड़ा साहब का कैरेक्टर है या इस तरह के कैरेक्टर हैं, उसकी सोच अलग होगी, उसकी उसकी इंस्ट्रूमेंटेशन अलग होगी, और उसके लिए जो म्यूजिक बनाएंगे डैन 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 म्यूजिक टिपिकल स्टाइल होता है। कमाल भाई, ऑन द लाइट साइड जी, प्रेम चोपड़ा का कोई फेमस सीन जो कॉमन सीन है उनका, वो अगर चल रहा हो तो उस पे आप वैष्णव जन तो देने का ये निकाल नहीं जा सकते हैं कि प्रेम चोपड़ा जी की एंट्री हो रही है और आपने रघुपति राग उस तरह का संगीत तो आप नहीं बजाएंगे ना, या रफी साहब का हुई शाम ख्याल आ गया हुई शाम ख्याल आ गया, तो ये एक अच्छा एक हीरो हीरोइन का एक म्यूजिक है जिसमें वो बाग में बैठे हुए एक दूसरे को प्यार की बात कर रहे हैं, या हो सकता है कि जो मेन कैरेक्टर हैं वो कहीं बैठे हैं और उस बारे में सोच रहे हैं उस कैरेक्टर के बारे में। तो इस तरह से जब आप फिल्म क्रिएट करते हैं तो ये सारी चीजें ध्यान में रखनी होती है। अच्छा एक बात बताएं कमाल जी, सॉरी हर्ष बोलिए, जो रोमांस की म्यूजिक होती है तो रोमांस में भी मुख्तलिफ किस्म के जॉनरे हैं। एक तो है सोलफुल रोमांस जो दिल्ली रोमांस है, एक है थोड़ी सेलिब्रेटरी रोमांस है जो थोड़ा रोमांस को आप सेलिब्रेट करते हैं, और भी उसमें मुख्तलिफ किस्म के
रोमांस में वो कैटेगरीज होते हैं उसके बारे में जरा बताएं कि रोमांटिक म्यूजिक किस तरह होते हैं। आप जैसे अब पुराने जमाने का रोमांस होता था जिसका मैंने आपको एक अभी उदाहरण दिया कि उससे पहले बागों में आप पेड़ के पीछे साथ इधर उधर घूम रहे हैं और उसमें गाना चल रहा है कि चुप गए सारे नजारे ओए क्या बात हो गई, चुप गए सारे नजारे ओए क्या बात हो गई, तूने काजल लगाया दिन में रात हो गई। एक तो ये एक रोमांटिक गाना भी है और रोमांस का एक सीन भी चल रहा है जिसमें हीरो हीरोइन है। दूसरा अब आजकल जो थोड़ा उसके बाद का दौर आया जिसमें थोड़ा रोमांस का थोड़ा और फास्ट हुआ और अब जो दौर चल रहा है वो एकदम ही इतना फास्ट हो गया है कि चार बोतल वोट का काम मेरा रोज का इस तरह से गाने चल रहे हैं। तो ये एक रोमांस की किस्में जो चेंज हुई, उसी तरह से कैरेक्टर का भी होता है कि पुराने कैरेक्टर पुराने हीरो जो एक नेचुरल लगते थे, उनका जो एक बॉडी स्ट्रक्चर होता था एक नेचुरल होता था, अब के जो हीरो होते हैं वो पूरा ट्रेंड होकर आते हैं, ज्वाइन करते हैं, पूरा उसमें जाते हैं, अपनी बॉडी के सिक्स पैक्स बनाते हैं प्रॉपर, तो वो लगता तो, लेकिन उसमें ऐसा जो नेचुरल चीज होती है उसकी बात ही अलग होती है। जैसे कि विनोद खन्ना साहब की बॉडी थी या उनसे पुराने एक्टर सुनील दत्त साहब, बड़े जबरदस्त उनका एक पूरा एक जबरदस्त ऑरा था उनकी पर्सनैलिटी में, ये नेचुरल एक्टर्स थे। राज कपूर साहब जैसे जैसे ये लोग बढ़ते गए, इन्होंने कभी मेरे ख्याल है ज्यादा अपनी बॉडी पे लोग इतना ध्यान नहीं देते थे कि पेट निकल रहा है तो वो निकलते ही चला जा रहा है, लेकिन फिर उनके लिए रोल उस तरह के होते थे कि वो उसी में उस कैरेक्टर में फिट हो रहा है वो रोल। तो अब जो है अगर आप मेरे ख्याल है ज्यादा आपने मोटापे की तरफ ध्यान दे दिया तो आपको बिल्कुल भी हीरो नहीं बनाएंगे, लेकिन उस जमाने में फिर भी दिलीप साहब इतना मेरे ख्याल है यूसुफ साहब इतना कभी ध्यान नहीं रखते थे कि उनका वजन बढ़ रहा है ना। हर्ष भाई क्या ख्याल है आपका? संजीव कुमार थे, ऐसे बहुत से एक्टर्स में विनोद मेहरा साहब थे, विनोद मेहरा थे, तो वो उनकी एक्टिंग पे ही फोकस रखते थे, बॉडी शरीर पे ज्यादा फोकस नहीं था, शरीर वो तो राज कपूर साहब पे आते हैं ना, राज कपूर साहब भी कोई ऐसा बॉडी पे तो फोकस नहीं रखते थे कभी। नहीं नहीं नहीं, लेकिन आज के जमाने के हीरो तो आप इमेजिन कर सकते हैं, अगर उसकी बॉडी इतनी बल्जी हो जाए या बहुत ही ज्यादा वजन बढ़ जाए तो दे वोंट कंसीडर हिम एज द मेन लीडिंग रोल इन मेनी मूवीज। आजकल तो आपको यू नीड टू बी वेरी फिट। जी गोपाल जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं? मैं ये मतलब मानता हूं कि नो ऑफेंसेस, लेकिन जो पुराने हीरो थे जैसे राज कपूर साहब हो गए, दिलीप कुमार साहब हो गए, सुनील दत्त जी हो गए, वो चॉकलेट हीरोज नहीं थे, हीरोज मतलब। हाँ, और उनकी मूवीज से आपको कुछ सीखने को भी मिलता था, और आप ये नहीं कि एक पुलिस का कैरेक्टर है वो 5-10 आदमी को अकेला खड़ा होके मार रहा है, खाली ये नहीं था, बल्कि करंट अफेयर से आप जैसे आप दिलीप साहब की फिल्म देखें नया दौर, उस दौर में मशीन का यूज कैसे इन्होंने इंट्रोड्यूस किया, उस मूवी के जरिए मैसेज दिया कि कैसे हम मशीन को इस्तेमाल कर सकते हैं, और मशीन जब इंट्रोड्यूस हुई तो उसकी क्या क्या रिपरकशन होते हैं, क्या उसमें बुराई है और क्या अच्छाई है, कैसे लोगों की जॉब जा रही है, उस पर दिलीप साहब ने एक बड़ा जबरदस्त मैसेज दिया था, इसलिए वो फिल्म इतनी कामयाब हुई थी। हर्ष भाई देखी थी आपने नया दौर यूसुफ साहब? बिल्कुल नया दौर देखी थी, बहुत पसंद आई थी, तो वो एक सोलफुल फिल्में होती थी, कहानियां म्यूजिक जो सोलफुल होती थी, अभी जो है जनता के लिए आम इंसान के लिए आदमी उस पर फिर सोचता था बैठ के। अब भी ऐसी फिल्में बनती हैं, लेकिन जैसे आपने अब एक फिल्म दिखाई पैडमैन, उसमें भी मैसेज है अक्षय कुमार साहब की आज के करंट अफेयर्स पर, बड़े बहुत अच्छी मूवी थी वो, और उसमें अक्षय कुमार जी को बहुत आनंद भी मिली और उसमें मैसेज बहुत अच्छा था। या आमिर खान साहब की फिल्म देखी, वो भी बड़े मैसेज वाली फिल्में बनाते हैं, काम भी बहुत अच्छा किया है मेरे ख्याल में। आज भी वैसी फिल्में बन रही हैं, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं बन रही हैं,
बट वो भी कम बन गई, आप ये कह सकते हैं कि ऐसी फिल्में गिनती की आती हैं, गिनती की आती हैं। ज्यादातर अब फिल्में ऐसी चल रही हैं जो बस जैसे तेरी वाली मेरी वाली क्या कर रही है, तेरी वाली तेरा वाला मेरा वाला, इस तरह के गाने आ रहे हैं और लोगों की सोच चेंज हो रही है, तो इसी वजह से म्यूजिशियंस भी कंपोजर्स भी बेचारे मजबूर होते हैं कि ऐसे गाने लिखें जो जिसमें ज़रा डांस का ज़्यादा हो, और फास्ट गाने लिखें जो राइटर्स हैं और कंपोजर्स भी ऐसा संगीत बनाएं जिसको हर आदमी इंजॉय कर सके, चाहे वो एक तो जैसा हम जनता को आजकल परोस के दे रहे हैं वही जनता उसको इंजॉय कर रही है आजकल उसका। और ऐसा नहीं है कि वही फिल्में चल रही हैं, मैसेज वाली फिल्में भी बहुत कामयाब हो रही हैं, फॉर इंस्टेंस पैडमैन जो आपने दिखाई मूवी, और ये जो फेस्टिवल आपने मेरा ख्याल है शुरू किया है भाई, ये बहुत अच्छा मैसेज है अपने आप में एक, कि चाहे दुनिया किसी किसी तौर पर भी इस वक्त दौर से गुजर रही है, लेकिन अपना मेहनती आदमी अपना काम पॉजिटिव काम अपना करता रहता है, चाहे वो घर से बैठ के करे लेकिन वो अपने काम से कभी पीछे नहीं हटता। और इस वक्त चाहे हम एक बड़े फेस्टिवल हॉल में जाकर इस फेस्टिवल को ना देख रहा हूँ, लेकिन ये एक आपने हिस्ट्री बना दी है हर्ष जी के, पहली बार एक ऐसा डिजिटल फिल्म फेस्टिवल आपने क्रिएट किया कि जिसको हर आदमी आज पसंद कर रहा है और इसको इसका आनंद ले रहा है। बिल्कुल अच्छा, आप सबका सहयोग है कमाल भाई, आप पिछले 20 सालों से आपका सहयोग है इस चीज को करने में। मैं साउथ एशिया में कल्चरल एक्सचेंज भी करता रहा हूँ और जी, आप मेरे साथ पड़ोसी मुल्कों में भी गए हैं, आपने बहुत सारे कॉन्सर्ट मेरे साथ किए हैं, और नॉट सिर्फ कॉन्सर्ट, आप एज अ एक्टिविस्ट मेरे साथ, कल्चरल एक्टिविस्ट मेरे साथ जुड़े रहे हैं, वो तो है ही। बिल्कुल, और बड़ा अच्छा लगता है आपसे काम करके। जी जी गोपाल जी, आप कुछ कह रहे हैं? कमाल भाई की एनकरेजमेंट हमारी टीम के लिए, हम सब के लिए बहुत बहुत अहमियत रखती है कमाल भाई, बहुत शुक्रिया। इससे इतना हमें एनकरेजमेंट मिल रहा है कि आगे तो अब जाना ही है, मतलब बेशक बेशक आगे जाना है। अब कहते हैं ना कि हर्ष भाई ने कर दिखाया कि मैं अकेला ही चला था जानिबे मंजिल, मगर लोग साथ आते गए और काफिला बढ़ता गया। वो एक शेर जो है वो इन पे ही वो सिद्ध होता है कि इन्होंने हमेशा ऐसे कदम उठाए जिसमें मुश्किलात तो थी शुरू में, लेकिन एंड में बहुत कामयाबी इनको मिली। जैसे कि हम लोग सबसे पहले इनके साथ पाकिस्तान गए, इतना जबरदस्त इन्होंने वो काम किया और बहुत अच्छी तरह उस काम को भी निभाया, और आज मेरी दुआ है कि इस काम को भी ये बखूबी निभा रहे हैं और आगे भी निभाते रहे। तो आप कमाल भाई हमारा मतलब आप बहुत समझ रहे हैं हम लोगों के बारे में, जैसे कहते हैं ना कि साज में डूबे रहे सोज ना समझा कोई, दर्द की टीस थी पायल की छम से आगे। बहुत मैं बहुत आपके माध्यम से ये भी मतलब बताना चाहता हूँ कि हर्ष नारायण ने और बहुत सभी ने बहुत बहुत मतलब मेहनत की है इस फेस्टिवल के लिए, इसको सक्सेसफुल करने के लिए हमारे साथ मतलब इतने मैं कहूँगा कि ऐसे अच्छे अच्छे फ्रेंड्स बने हैं इस जर्नी में। 2 साल से हम ट्राई कर रहे थे एक्चुअली इस फेस्टिवल का, पहले तो हमने आपको जैसे बताया था फिजिकल करना चाहते थे, लेकिन इतने अभी इतनी हमारी बहुत बढ़िया टीम है, हर्ष तो खैर है ही हमारे मतलब फ्रेंड फिलोसोफर गाइड मेंटर जो भी बोलो बोलो, तो इसके साथ साथ हमारे हैं एक चिंतन आए हैं हमारे साथ, चिराग सुप्रीति चारू सानन, शायद आप जानते हैं इनको, चारू सानन है, और एक बच्ची लिपिका है, कृति है, बहुत मतलब टीम ने गीता है हमारे साथ, मनीषा मैं शायद और भी हैं, बहुत इतना मेहनत किया है इन सब ने, तो आपके जैसे जो मुझे बड़ी खुशी और मेरी दुआ है कि अगर सपोर्ट मिलता रहेगा तो हम बहुत आगे तो हमेशा साथ में हैं हर चीज के, आप सबके साथ में हूं मैं, कोई मतलब अच्छा कमाल भाई एक रिक्वेस्ट जो मैंने शुरू में कहा था कि उस्ताद कमाल साबरी सारंगी सारंगी उस्ताद कमाल साबरी कुछ हो जाए सारंगी, एक्चुअली मैं अभी कहीं एक ऑफिस में हूँ वहां से ऑनलाइन हूँ। अच्छा, तो, अच्छा, हाँ घर पे रखिए, मैं माजरत चाहता हूँ। हमने तो खैर मतलब
मेरे जैसों के लिए तो जितना मर्जी आप सुना लेंगे, जिंदगी भर सुनते रहेंगे, लेकिन कुछ एक आर्टिस्ट दोज हुआ यू नो फ्रॉम अदर कंट्रीज दोज हुआ वाचिंग अस प्रॉब्ली फॉर देम आई वांटेड यू नो आप अगर गा के भी कुछ डेमोंस्ट्रेशन दे दें कमाल भाई, क्योंकि बिल्कुल बिल्कुल कोई मसला नहीं। हाँ ये मैं थोड़ा सा ऊपर कर रहा हूँ एक सेकंड, तो मैं कुछ आपको ऐसे की जो मुझे बहुत पसंद है मैं उसको आपको गा के, जैसे एक मेहंदी साहब का है, मेहंदी हसन साहब का, मैं मेहंदी साहब का और नूरजहां जी का एक गाना आपको प्रेजेंट करता हूँ, एक कोशिश करता हूँ और उसका आनंद लीजिए आप। सुनिए नी रोवते बुलावे तेरा प्यार है, छड़ गयो मैनू विचकार नी सजना वे मुबते बुलावे तेरा प्यार है, चल के मैं आवा लखवार नी जीवांगे मरांगे धोवे तू बांगे तरांगे धोवे कीता तू आपे इकरार नी हो, तोड़ के दिला दी डोरी दूर गई चोरी चोरी तके आने तूने जाती वारनी ओ सजना वे सजना वे सोनिए नी मैनू जे बुलावे तेरा प्यार है, चल के मैं आवा लखवार नी। डर डर एक ही ख्याल रहंदा दम दम नाल रहंदा, आर होवे माही चाहे पार होवे दिलाऊ ते जान होवे वैरी जहान होवे टूटे नहीं ओ दिला वाली ताननी ओ सजना सुनिए सजना वे मैनू जे बुलावे तेरा प्यार है, छड़ गयो मैनू बेचकार नी। तो ये जैसे शब्दों से जाहिर हो रहा है और एक इस तरह का गाना है जो थोड़ा सैड सॉन्ग है, जिसमें जैसे जो जो हीरो हीरोइन है जो कैरेक्टर्स हैं वो अपार्ट हो रहे हैं, तो उस तरह से ये गाने के सारे लिरिक्स भी हैं और कॉम्पोजिशन भी उसी हिसाब से बनाई गई। एक मेहंदी हसन साहब का जो गाना है रंजिशे ही से, अच्छा गजल, हाँ हाँ गजल गजल कहेंगे और बड़ी मशहूर गजल है वो, राग के ऊपर बेस्ड है, राग यमन के ऊपर, वो भी मैं आपकी सेवा में पेश करता हूँ। नी रे गा मा प म प म गा म रे गा नी दा नी रे सा नी रे गा रंजिश ही सही दिल ही दुखान के लिए रंजिश ही सही आ फिर से मुझे छोड़ के जाने के लिए आ फिर से मुझे छोड़ के जाने के लिए आ रंजिश ही
किस किस को सुनाएंगे जुदाई का सबब हम, किस किस को सुनाएंगे जुदाई का सबब हम, तू मुझसे खफा है तो जमाने के लिए आ, तू मुझसे खफा है तो जमाने के लिए आ, रंजिश ये सही दिल ही दुखान के लिए आ, रंजिश ये सही। वाह वाह जी भाई। अच्छा ये बजरंगी भाईजान में कव्वाली थी, बजरंगी भाईजान क्या एक कव्वाली थी वो हाँ अपना गुलाम फरीद साबरी थी, पूरे इंडिया में पाकिस्तान में लोग इतना सुनते थे आज भी सुनते हैं। हाँ ये कव्वाली एक्चुअली है ही बड़ी खूबसूरत कव्वाली। हाँ। ये सबसे पहले जनाब गुलाम फरीद साबरी कव्वाल साहब और मकबूल साबरी कव्वाल साहब ने जो कराची के हैं पाकिस्तान के, उन्होंने इसको गाया और बहुत ही खूबसूरत से, और बाद में फिर यहाँ अदनान समी जी ने उस फिल्म के लिए रिकॉर्ड किया गया। बड़ी खूबसूरत कवाली है कि भर दे झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली, भर दे झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली, हो लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली, कुछ नवासों का सदका आता हो, बन के आया हूँ दर पर सवाली, भर दो झोली हम सब की भर दो झोली, आका जी भर दो झोली मेरी या मोहम्मद, लौट कर मैं ना जाऊंगा खाली। तो ये बड़े खूबसूरत अल्फाज हैं। हाँ। और जिससे मांगा जा रहा है वो सारी दुनिया के जो कहते हैं कि आपकी वजह से ही वो सारी दुनिया बनी, तो ये उन्हीं को ट्रिब्यूट है। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक जोधा अकबर में बड़ी अच्छी कवाली मांगने वाले की। हाँ जी अकबर वाले बोलिए, मांगने वाले की शिद्दत देखिए कि हक से मांग रहा है। एक मैं आपको सूफी सूफी कलाम सुनाता हूँ, सूफियाना कलाम सुना रहा हूँ, एक सूफी गाना एक। मैं गदाए दर हूँ तेरा, मेरी शर्म लाज रख ले। और इससे ही हम अपनी चैट का इख्तिताम करेंगे, खत्म टाइम है कमाल भाई, अभी थोड़ा 10 मिनट टाइम है हमारे पास। अच्छा मेरे ख्याल है मैं गदाए दर हूँ तेरा, मेरी शर्म लाज रख ले, मैं गदाए दर हूँ तेरा, मेरी शर्म लाज रख ले, एक तू ही मेरा का, मेरी शर्म लाज रख ले, किसी और से जहां मैं, किसी और से जहां मैं, किसी और से जहां मैं करूं अपना गम बयां, क्यों तेरा कह रही है दुनिया मेरी शर्म लाज रख ले, मेरी शर्म लाज रख ले, मेरी शर्म लाज रख ले, एक तू ही
मेरा आका मेरी शर्म लाज रख ले, तेरा नाम तो है सादिक, मुझे तू बना दे सादिक, तेरे हाथ मेरा पर्दा मेरी शर्म लाज रख ले, के तू ही मेरा आका मेरी शर्म लाज रख ले। जी अर्श भाई, मैं कह रहा था कि एक जोधा अकबर में एक बड़ी अच्छी कवाली थी और बहुत फेमस कवाली है, खाजा मेरे खाजा। हाँ हाँ, तो हमारे दर्शक बहुत होंगे, उसके अल्फाज सही से याद नहीं है। अच्छा, थोड़ा सुना रहे इसलिए तो हाँ, मैं दूसरी आपको जो नुसरत साहब की कवाली ख्वाजा साहब है वो। आन पड़ी हूँ तुम्हारे द्वारे, आन पड़ी हूँ वलियन के महाराज, मेरे ख्वाजा तुम्ही को मेरी लाज लाज लाज, मोरे ख्वाजा तुम्ही को मोरी लाज, एक नजरिया कर दो प्रेम की सबके बन जाए काम, तुम अजमेर के खाजा तुमरा बड़ा जगत में नाम, नगर नगर में चर्चा तोरा नगर नगर तोरा धाम, मोरे खाजा तुम्ही को मोरी लाज लाज लाज, मोरे खाजा तुम्ही को मोरी लाज। वाह वाह, एक सूफी गाना है, एक मुलाकात जरूरी है सनम, ये एक्चुअली मैंने सुनी तो है लेकिन इनके अल्फाज मुझे याद नहीं है पूरे। अच्छा, मैं थोड़ा और इसको सुनूंगा तो मैं आपकी जरूर खिदमत। अच्छा, सुनके थोड़ा अच्छी तरह, बड़ा मजा आया गोपाल जी के साथ भी, हमारे गोपाल जी भी बड़े पुराने साथी हैं और हर चीज का तो एक पूरा टाइम है जो अच्छे वक्त से गुजरा है हमारे साथ। तो अब मैं मेरे ख्याल कमाल भाई, अभी थोड़ा सा टाइम है हमारे पास, 10 मिनट तो है, तो अभी मैं सोच रहा था कि हम कुछ बातचीत बहुत हुई है, दो तीन अगर हम गाना कर लें तो मैं आपको नगमे सुना देता हूँ, एक और आपको बड़ी खूबसूरत चीज सुना रहा हूँ अभी। हाँ, आए मरे जाएंगे हम तो लुटे जाएंगे, ऐसी बातें किया ना करो आज, जाने की जिद ना करो आज, जाने की जिद ना करो, यूं ही पहलू में बैठे रहो, यूं ही पहलू में बैठे रहो, आज जाने की जिद ना करो ना करो आज, जाने की जिद ना करो, यूं ही पहलू में बैठे रहो, यूं ही पहलू में बैठे रहो, आज जाने की जिद ना करो, तुम ही सोचो जरा क्यों ना रोके तुम्हें, जान जाती है जब
उठ के जाते हो तुम, जाने जाती है जब उठ के जाते हो तुम, तुमको अपने कसम जान जान, बात इतनी मेरी मान लो आज जाने ये देना, करो ना करो आज जाने के ना करो। एक कमाल भाई, एक सलीम चिश्ती की कवाली है जो आपको बहुत पसंद है। हाँ वही मेरे ख्याल तमादम मस्कल अंदर से फिनिश करते हैं। सलीम चिश्ती के सुना दे फिर तमादम। जितनी बलाएं आई सीने से है लगाया, ऊख गया कलेजा शिकवा ना लब पे आया, हर दर्द हमने अपना ना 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 चिश्ती आका सलीम चिश्ती मौला सलीम चिश्ती आका सलीम चिश्ती मौला सलीम चिश्ती। तो इसका इतना ही अभी मुझे याद आ रहा है तो आप, अच्छा इजाजत देते हैं। हाँ नहीं आप वो तो सुनाए जो आखिर में दमादम। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। लाली मोरे यार दी जिथे देखूं थे लाल, लाली देखन में गई ते मैं भी हो गई लाल, ओ लाल मेरी पते रखियो भला झूले लालन, जिंदड़ी दा सेवन दा सखी शाबाज कलंदर, दमादम मस्त कलंदर अली दा पहला नंबर, ओ लाल मेरी पते रखियो भला झूले लालन, जिंदड़ी दा सेवन दा सखी शाबाज कलंदर, दमादम मस्त कलंदर पीरावा मेरा पीर सब दावली है, लकब सदुल्ला है नाम अली है, नाम अली बेड़ा पार लगा झूले लालन, हो नाम अली बेड़ा पार लगा झूले लालन, जिंदड़ी दा सेवन दा सखी शाबाज कलंदर, दमादम मस्त कलंदर, दमादम मस्त कलंदर, दमादम मस्त कलंदर, मस्त कलंदर, मस्त कलंदर, दमादम मस्त कलंदर अली दा पहला नंबर, हो लाल मेरी, हो लाल मेरी। थैंक यू बहुत मजा आया कमाल भाई ये म्यूजिक की ऊपर एक बातचीत करके, और मुझे लगता है कि इस तरह की अच्छी म्यूजिक बॉलीवुड में और बनती रहेंगी, ऐसा नहीं है अभी भी बन रही है आगे भी बनती रहेंगी और इसी और आपका बहुत शुक्रिया आपने ये टाइम दिया हमारे साथ जी। आपका शुक्रिया आपने इन्वाइट किया और ये मुझे शर्फ दिया, बहुत बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया आप सब, बहुत शुक्रिया, फिर मिलते हैं हम लोग जी जरूर।